चाहे कालवन चली जाओ फिर हमका जाए तई मंडी सब्जी ले ले। बताई गए रहे गाँव आइसक्रीम खा लिया वही से खांसी जकड़न हो गए, वही खांसी से चक्कर आ रहा हमरे। कौन काम कर हमरे यहाँ जाना तू हाँ इधर नैनी तरफ। अच्छा भूरपुर घुरमी नैनी वहाँ खा लिया आइसक्रीम। इतना जकड़न होगी कुछ कहत नहीं, फिर दवाई आए होम्योपैथिक के खाए। अरे मुझे कहाँ जा रही हैं आप? चकिया कहाँ? ठंडा पिया अरे उस दिन शादी में आइसक्रीम खाए ठंडा पिया, यही सब तो नुकसान कर जाने। लड़कों की तबीयत खराब रही, हमका जब दिखाए तो गवे नहीं बस हम इसके लिए मंडी उतर गए। उनका क्या करी जाए थे। ठंडा बढ़िया हाँ सदिया में तो ठंडा ही मिला पानी उन्हीं सब। शादी नहीं गए हम तो घर में पिए ना थे घर में हम गर्म पानी पीती। चकिया हाँ हाँ महंगा होगा। हमारे पास दूध मुर्गा रहा लैंगा कटवाए बड़ा बड़ा रहा और कहा 1 किलो है देसी पाले रहे बड़ा बड़ा 1 किलो है। और 60 रुपया कटवाई नहीं ली, दूर खरीदे हम। नहीं था हम दूर रहे बताओ था मतलब जैसा मैंने वो डर लगा बड़ा बड़ा दूध मुर्गा कटवा 1 किलो निकलेगा। अब वो ओके ईमान जाने हमारा कहा जाता है। कहाँ कटवाए तो चक्रिया पे जो है मड़वा पे चप्पल जूता के पास हमारा कोई ईमान धर्म न ले गई अपन ले गई। 1.5 किलो निकलेगा 1 किलो तौल के 20 है। 60 रुपया लीज ना। हम तो ऊँजा पाले रहे नान 7 दूध बच्चा रहे। बिटिया रोज का है गंदा था एक दिन और गवा तो हगत गंदा आता है। किराए घर में कहाँ पाले मनई हमारे किराए पे रही थी। सफाई करत रहे सब कुछ करत रहे मगर गाड़ी बनवा दिया रात रही बिटीवा हम कहे जा कटवा दे लेकर चले जाए बनाया तो काट बच्चा ले 7 साल तो बच्चा मार देसी ले तो अच्छा रहते मोड़ लिए अंदर। हाँ मुर्गा लोग खुला मांगा थी अब बंद तो थोड़ा तो खोली थे छत हाँ तो हमारे छत नहीं ना कमरे में वही पिंजड़े में बंद रहता रहा। बार बार मैंने कहते बार बार खोया हम चले गए
ले रहा अब और मिट्टी में चली गए आए देखे तो लड़का आए रहा तो कर थोड़ा भी मुर्गा से पूछे का लेकिन तुम जगह से खाई कर खाई कर रखी रही तो एक साथ अभी मुर्गे रंडा थे तो खाई जाते देखिए घर खुद के है? हाँ हाँ तब तो पाले आ माँ खुद के थोड़ी ना। का तब तो लगाए घरों में तो चाहेगा तो ये है ना बहुत अच्छी रहने खराब हो गई तो हमारे तो यार गाय पाले पाले हैं सवाल पहला है क्या बतुआ बेटुआ है? शादी में किया है दुनिया का नक्शा मारे ना चाहे लड़ाई कहाँ के है? वाला नए वाला पेट्रोल पंप भारत वाला हाँ पहला दूसरा पहला वाला अच्छा थोड़ा पैर हटा लीजिए रुक पैर में थोड़ा सा और आगे कर लीजिए झोला रख दो ना उनका कहीं तो रात की दिन निकले कहीं आदमी लड़का है तब नहीं चल दर्शन के गाँव के तब वो देख लो भर दिया है बाबा साइकिल ही बोल गई। वो हम घर में भर दिए ना ले ऐसे दिया कह रही बस कर अच्छा अरे पड़ा है तो सही कहे जब पैसे दे मार भरे पड़ा है थक गया अब वो का पैसा चाहिए हाथ में हमारे पैसे दे और का भाई हमारे पैसा भी दे कोई बनवाओ बनो भाई रोक दे नहीं था तो पास हाँ हम यही रही थी। ये गली में जहाँ वो रहता आंटी बा अंटीवा कौन अंटीवा? आंटी रहा तो नहीं ले भैया पैसा आप कहाँ उतरेंगे चला गो मंदिर मोड़ पे। अरे नहीं मंदिर मोड़ नहीं था मंदिर मोड़ यहाँ अरे हम तो उतरे थे। नहीं अरे वो बच्चा जैसे हो रहे तो आलूया के पन्नियाँ फटी है नीचे से। बताओ मंडी तक नहीं जा पाए। अरे वो कालवन तक मंडी है तो वापस आई क्या करी।